بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون صدق الله مولانا العظيم قرآن حكيم کی سورة العنكبوت اپنے شمار کے اعتبار سے 29ویں سورت اس کی ابتدائی 7 آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ہمیں آج کی زندگی اور آج کے حالات کے حوالے سے یہ آیات رہنمائی دے رہی ہیں آئیے غور کرتے ہیں کہ اللہ رب کائنات ہمیں کیا تعلیم دے رہے ہیں الف لام میم احسب الناس کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے ان یترکو کہ انہیں چھوڑ دیا جائے گا ان یقولوا آمنا محض اس بات پر کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم ایمان لے آئے وہم لا یفتنون اور انہیں کسی طریقے سے آزمایا نہیں جائے گا کیا محض یہ بات کہہ دینا کہ ہم مومن ہیں اور ہم ایمان لے آئے اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ کیا وہ اس بات کا گمان کرتے ہیں کہ محض ایک دفعہ اقرار کر دینا اور اس بات کا اعلان کر دینا کہ ہم مومن ہیں ایمان والے ہیں بس اس بات پر ہی انہیں چھوڑ دیا جائے گا جنت کا حقدار بنا دیا جائے گا دنیا کی ساری مصیبتوں سے مشکلات سے انہیں بچا لیا جائے گا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا گویا کہ انہیں آزمایا جائے گا ہر صورت میں اللہ رب العزت نے یہ قانون قدرت کے اعتبار سے دنیا میں طے کر رکھا ہے کہ دنیا میں ہر شخص کی آزمائش کی جائے گی بغیر آزمائش کے کوئی بھی شخص نہ جنت کا حقدار ٹھہرے گا اور نہ ہی اسے خامخواہ جہنم کی طرف بھیجا جائے گا نہ وہ عذاب کا مستحق ٹھہرے گا نہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جزا کا سزاوار ہوگا اور اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس سے پہلے بھی یہ کام کیا ہے وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ ان سے پہلے بھی جو لوگ آتے رہے جو قومیں آتی رہیں اس دنیا میں ہم انہیں بھی آزماتے رہے ہیں فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا کیوں آزمایا جاتا ہے اس لیے تاکہ اللہ تعالیٰ یہ جان لے کہ ان لوگوں میں سے سچے کون ہیں وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اور اس لیے آزمایا جاتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ یہ جان لے کہ میرے بندوں میں سے جھوٹے کون ہیں سامعین گرامی اس دوسری آیت پر بھی تھوڑی سی توجہ کر لی جائے پہلی بات کہ آزمائش کا عمل کوئی آج کا نیا عمل نہیں ہے جب سے دنیا میں انسان آیا ہے اسے بھیجا گیا ہے اسے مختلف قسم کی آزمائشوں میں ڈالا گیا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کی سنت میں رکھ دیا اس کے طریقے میں رکھ دیا گویا کہ اس دنیا میں آنے والے ہر انسان دو ٹیموں میں خود بخود تقسیم ہو جاتے ہیں ایک وہ ٹیم جو حق پرست ہے جو سچائی والی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو ماننے والی اس کو سمجھنے والی اس پر عمل کرنے والی
उन कवानीन और जाबितों पर अमल करने वाली जो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से बताए गए हैं, और एक वो टीम कि जिसका लीडर इब्लीस, जिसका कोई कायदा जाबिता नहीं, जिसका कोई अखलाक नहीं, जिसका कोई कानून नहीं, जिसने हर तरीक़े से दुनिया में शर और फसाद, खराबी और फितना, कत्ल गारत गरी और लड़ाई, इसको उसने आम करना है। उसने पहले दिन से ये बात डिक्लेयर कर दी है कि मैंने इंसानों को गुमराह करना है, इसे जहन्नम में लेके जाना है। इन इंसानों को मैं ना दुनिया में सुख से रहने दूंगा और ना आखिरत में इनके हिस्से में चैन मैं लेने दूंगा, ये मेरा मिशन है। उसने अपने मिशन को छुपाया नहीं, बल्कि बाबाज़े बुलंद सबके सामने ऐलान करके कहा कि मेरा ये मिशन है कि मैं अल्लाह के बंदों को अल्लाह के रास्ते से हटाने की, गुमराह करने की कोशिश करता रहूँगा। और जो अल्लाह के बंदे हैं, जो हक परस्त हैं, जो सच्चाई के रास्ते पर चलने वाले हैं, वो दूसरी टीम में उस शैतान की टीम का मुकाबला करने के लिए दुनिया में मौजूद हैं। और हमेशा इनका बाहमी एक मैच चलता ही रहता है और चलता ही रहेगा, क़यामत तक ये सिलसिला ऐसा ही रहेगा। कभी कोई लम्हा दुनिया में ऐसा नहीं आएगा कि जब इस दुनिया से शैतान की क़ुव्वतें मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएं, जब तक कि क़यामत कुबरा नाफिज़ नहीं हो जाती, अल्लाह ताला की तरफ से इस पूरी कायनात को ख़त्म करके एक नया जहान बनाने का फ़ैसला नहीं हो जाता, उस वक्त तक शैतान भी रहेगा और इब्लीस की क़ुव्वतें भी यहाँ पर रहेंगी, और वो सारे के सारे अपने अपने अंदाज में काम करते रहेंगे। और हमें उस बीच मैदान में खड़ा कर दिया गया है कि तुम इन दोनों टीमों में से जिसका शरीक होना चाहो, जिसका साथी बनना चाहो, बन सकते हो। तुम्हें पूरा इख्तियार दे रखा है। अगर तुम सच्चाई के रास्ते पर चलने वालों के साथी बन गए तो फिर तुम्हें कुछ कायदे जाबिते उनकी पाबंदी करना पड़ेगी। और उन कायदों और जाबितों की सबसे पहली बात यह है कि तुम अपनी मंजिल का तायुन कर लो, और तुम्हारी मंजिल है सच्चाई की मंजिल, तुम्हारी मंजिल है मोहब्बत की मंजिल, तुम्हारी मंजिल है अमन और आश्ती और सलामती की मंजिल, तुम्हारी मंजिल है अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह के कानून को नाफिज करने की मंजिल, तुम्हारी मंजिल है और तुम्हारा मकसद है इस दुनिया में आने वाले अल्लाह के रसूलों के पैगाम को आम करने की, ये तुम्हारी ज़िम्मेदारी है, ये तुम्हारा काम है। अगर तुम इसके साथी बन गए हो तो फिर तुम्हें उसी तरह के कवानीन और जाब्तों की पाबंदी करना पड़ेगी जिस तरह के कानून और जाब्ते अल्लाह और उसके रसूल बताते रहे हैं। सामीने ग्रामी, दुनिया में आम तौर पर जब दो टीमें मैदान में उतरती हैं तो दोनों के कायदे जाब्ते एक जैसे होते हैं और दोनों को वक्त और सलाहियतें एक जैसी दी जाती हैं और दोनों उसी कानून के मुताबिक उस मैदान में खेलते हैं। लेकिन जब शैतान अपनी टीम को दुनिया में लेकर उतरा है तो उसने ये बात कही है कि मैं हर तरीक़ा इस्तेमाल कर सकता हूँ, उसमें कोई भी गलत और सही की इम्तियाज़ और तमीज़ नहीं है उसमें। जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब अपने बंदों की टीम उतारी तो अपने बंदों को बाकायदा हुक्म दिया कि अगरचे तुमने एक मक्कार दुश्मन का मुकाबला करना है, अगरचे तुम्हारा मुकाबला एक ऐसे दुश्मन से है जो बहुत ही तेज़ तर्रार है, चालबाज किस्म का है, फरेबी है, झूठ बोलता है, किसी कानून जाब्ते की पाबंदी नहीं करता, लेकिन तुमने उसका मुकाबला करते हुए इन कवानीन को छोड़ना नहीं है। कभी भी किसी दौर में भी किसी रसूल ने भी अपने उम्मतियों को इस बात की तालीम नहीं दी कि अगर शैतान धोखा दे रहा है तो तुम भी उसे धोखा दे सकते हो, शैतान झूठ बोल रहा है तो तुम भी झूठ बोल सकते हो, शैतान कत्ल गारत गरी कर रहा है तो तुम भी कत्ल गारत गरी कर सकते हो। कभी इस बात की इजाज़त नहीं दी गई। हमें सबसे बेहतरीन नमूना रसूल मोहतरम अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा से मिलता है। आपकी पहचान सादिक और अमीन, आपके साथियों की पहचान सच्चे और अमानतदार लोग। इसी वजह से जब अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम के इलाके में दाखिल होते हैं बैतुल मक़दस में, तो वहाँ के ईसाई राहिब और वहाँ के यहूदी और वहाँ के मजहबी लोग जो दीन इस्लाम के मानने वाले नहीं थे,
जब उन्होंने मुसलमानों के चलने फिरने के अंदाज़ को देखा, उनके चेहरों को देखा, उनकी निगाहों को देखा, उनके किरदार को देखा, तो फौरन कहने लगे आपस में कि ये तो वही लोग हैं जिनका तذکرہ हमारी इंजीलों में और तौरात में किया गया है। बिल्कुल रास्तबाज किस्म के और अपनी निगाहें नीची रखने वाले, अखलाकियात के पाबंद, नेकी और हक परस्ती पर चलने वाले लोग, यही तो वो लोग हैं जिनका हमें इंतज़ार था। यही सबब है कि वह असहाब रसूल जब शाम के इलाके में दाखिल होते हैं तो कोई लड़ाई नहीं होती, वो दरवाज़े खोल देते हैं और कहते हैं कि हम आपका इस्तकबाल करते हैं कि आप ही वो लोग हैं जिनकी निशानदही हमारी मुकद्दस किताबों में की गई है।